आमजनों के लिए उक्त स्थल को वाहन मुक्त करने की मांग करता हूं। श्री ललन कुमार। माननीय अध्यक्ष महोदय, भागलपुर के पीरपैंती प्रखंड अंतर्गत इंटरस्तरीय उच्च विद्यालय ईसीपुर के भवन पर पिछले 10 वर्षों से एक व्यक्ति का अवैध कब्जा है। अतः सरकार से दोषी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हुए विद्यालय भवन को कब्जा मुक्त कराने की मांग करता हूं। कुमार मेहता। अध्यक्ष महोदय, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र हेतु